जिन लोगों को सूखी खांसी रहती है, जैसे आजकल सर्दियां हैं ना, हो जाती है जब नमी के कारण, तो आपने सूखी खांसी को दूर करने के लिए 3 मुद्राओं का एक साथ अभ्यास करना है। सूर्य मुद्रा, फिर उसके बाद जल मुद्रा और उसके साथ आकाश मुद्रा। इस प्रकार सूर्य मुद्रा, आकाश मुद्रा और जल मुद्रा। ये तर्जनी को सीधा रखना है। इस प्रकार लंबे गहरे श्वास लेने हैं। रात को सोने से पहले कर लें, सुबह कर लें, दिन में जब भी समय मिले या जब आपको खांसी हो तब इसका प्रयोग करें। जो ड्राई कफ है, जिसमें बलगम नहीं है, तो वो तंग बहुत करती है, जिसे कई दफा कुकर खांसी भी कह देते हैं, ये दूर होगी इन 3 मुद्राओं का एक साथ अभ्यास करने से। ये 3 उंगलियां, 2 उंगलियां अंगूठे से टच करनी है और तीसरी उंगली को अंगूठे से दबाना है। करके देखना, आपको जरूर राहत मिलेगी इससे।